हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज हम एक नए एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मेडिसिन का नाम है सेनेगा। सेनेगा क्यू मदर टिंचर है। ये इंतहाई इफेक्टिव है। ये सारे निज़ाम तनफ़ुस पर इसका ज़बरदस्त असर है और फेफड़ों के लिए भी ये ताकतवर चीज़ है और इसको ताकत देकर तो सांस को बहाल करने और सांस के अंदर जो जितनी भी खराबियां हैं निज़ाम तनफ़ुस की उसको ये दूर करती है। खांसी बहुत ज़्यादा होती है, बलगम बहुत ज़्यादा आती है, ये इन सारी कैफियत को दूर करके तो सांस को आसान बना देती है। ये हर बच्चे बूढ़े साथ इसके रियोमैक्स और ये स्टिक्टा और सेनेगा, ये तीनों मेडिसिन अगर आप इकट्ठी भी इस्तेमाल कर लें क्यू में तो ये एक किस्म का हर दमे के पेशेंट के लिए ये ज़बरदस्त टॉनिक है। तो आसान भी है, इसके लिए सिम्टम्स मुनासिब हैं कि निज़ाम तनफ़ुस में रुकावट आती हो और दमे में बड़ा अच्छा काम करती है। इसके अलावा बलगम सीने में खड़कती हो, सीना बोलता हो जिसको आम लफ्ज़ों में कहते हैं, तो इंशाल्लाह ये सारे मामलों के लिए सेनेगा अकेली भी काफ़ी है और अगर आप कम्बिनेशन बना के दे लें तब भी ये काफ़ी काम करती है, बहुत अच्छा काम करती है। दोस्तों, इसमें एक और सिम्टम जो नज़र आएगी वो ये कि चलने से तकलीफ़ में ज़्यादती होगी और सीना घुटा हुआ और सीने में तंगी महसूस होगी। तो इसमें आगे सर झुकाने से कमी महसूस होती है। साथ साथ ये बलगम से भरी हुई सीनों के लिए भी ये बहुत लाजवाब चीज़ है। बलगम को साफ करके तो ये फेफड़ों को ताकतवर बनाएगी और सांस लेना बहुत आसान हो जाएगा। इसमें नज़ला ज़ुकाम के साथ अगर सांस का प्रॉब्लम आ रहा है तो उसके लिए भी ये बहुत नायाब मेडिसिन है। इसको आप इस्तेमाल करें मदर टिंचर में, यानी क्यू 10-10 कतरे हमरा दूसरी मेडिसिन जो मैंने पहले बताई हैं उसके, या सिंगल रेमेडी के तौर पे आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, इसकी जो सबसे अच्छी अलामत है वो जैसे ही आप देखें मरीज़ को लेटते हुए खांसी छूट पड़ती है, जैसे आराम करने लगा है तो थोड़ी देर में उसको खांसी आनी शुरू हो जाती है। तो ये जो कि अक्सर बूढ़ों में, बच्चों में ये कैफियत ज़्यादा पाई जाती है, तो आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट मेडिसिन जो सेनेगा है वो घर में होनी चाहिए क्यू में, ताकि आप फौरी उसका जो है ना सद्देबाब कर सकें। इसमें पसीना आ जाए, पसीना आने से कमी वाक़या होती है या सर को नीचे झुकाने से कमी वाक़या होती है। तंगी तनफ़ुस, सीने में जकड़न और खांसते हुए थोड़ा सा दर्द हो तब भी ये बहुत इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। आप इस्तेमाल करें और साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें ताकि दूसरों को फ़ायदा हो। दोस्तों, साथ साथ आप हमें अपनी आरा से भी आगाह करते रहें और अगर आपको कोई किसी मामले में डिस्कस करना है तो हमारा व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। शुक्रिया।